आज आपको बताते हैं खांसी, जुकाम, रेशे और बलगम के लिए एक जबरदस्त सिर्फ 2 इंग्रेडिएंट से बनने वाले घरेलू इलाज के बारे में। इस इलाज को बनाने के लिए आपको 1/4 चम्मच पिसा हुआ अदरक चाहिए, आधा चम्मच थाइम का पाउडर लेना है। इन दोनों को 1 कप पानी में डाल के अच्छे से उबालना है। फिर इसमें बेहतर है जायके के लिए और खांसी में फायदे के लिए शहद शामिल कर लें या कोई भी नेचुरल स्वीटनर स्टीविया वगैरह मिला लें। इस बेहतरीन चाय को आप सिर्फ रोजाना 1 दफा भी इस्तेमाल करें तो आपको काफी फायदा मिलना है।